एक छोटी सी बच्ची थी। उसका नाम था परी। परी बहुत गरीब थी, लेकिन दिल से बहुत अच्छी। एक दिन उसे जंगल में एक घायल पक्षी मिला। परी ने उस पक्षी की देखभाल की, उसे खाना दिया, दवा लगाई। कुछ दिन बाद वो पक्षी ठीक हो गया और उड़ने लगा। जाते जाते उस पक्षी ने परी से कहा, तू बहुत प्यारी है, मैं तुझे एक तोहफा देता हूं। अगले ही दिन परी के घर में खाने का सामान, कपड़े और खिलौने आने लगे। परी और उसकी मां बहुत खुश हुई। तब से परी रोज सबकी मदद करने लगी, क्योंकि उसे अब यकीन हो गया था, अच्छे दिल वालों को भगवान खुद मदद करते हैं।